महत्वपूर्ण खबर का रुख करते हैं कोडीन कांड, जिसमें कई नाम कई चेहरे अब तक सामने आ चुके हैं और गहनता से इस मामले को लेकर जांच की जा रही है। यूपी में कफ सिरप तस्करी सिंडिकेट जो सामने आया, उसमें कफ सिरप के खिलाफ कार्रवाई लगातार जारी है और लखनऊ में सिपाही आलोक सिंह के घर पर ईडी ने छापेमारी की है और ये छापेमारी इस कदर बड़ी थी कि 15 घंटे से ज्यादा वक्त से छापेमारी यहां पर की जा रही है और मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से भी अब इस मामले में जांच की जा रही है। ये जो मामला है ये काफी बड़ा नजर आ रहा है। 3 राज्यों में 25 जगहों पर ईडी की छापेमारी इसमें हुई है। यूपी, झारखंड, गुजरात तक में छापेमारी की गई है और यूपी में कई शहरों में यहाँ पर तलाशा गया है। वाराणसी में एसआईटी ने छापेमारी की है। तो ये पूरा जो मामला है इसमें शहर शहर अब जांच का दायरा फैल रहा है और अब भी इसके किंग पिन की तलाश यहाँ पर है। जो मास्टरमाइंड इस पूरे नेटवर्क का है उसको यहाँ पर तलाशा जा रहा है। रणवीर हमारे साथ जुड़े हैं। रणवीर, बड़ी लंबी छापेमारी हुई है ईडी की, जरा बताइए क्या हासिल हुआ उससे? देखिए, ईडी ने जो छापेमारी की है ये पूरे जो कफ सिरप सिंडिकेट है उसके मनी ट्रांजैक्शंस जो है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, वो ट्रांजैक्शंस पता करने के लिए की है। दरअसल जो आलोक सिंह है, बर्खास्त सिपाही, उसका लखनऊ में जिस तरह का आलीशान घर है, वो आलीशान घर कैसे बना, उस पैसे कहाँ से आते थे। इसी तरह से अमित सिंह टाटा जो वाराणसी में रहता है, जौनपुर का रहने वाला है, उसके पास पैसे कहाँ से आते हैं। अमन पांडे है। इस तरह से जो भी आरोपी हैं इनके घर से न सिर्फ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शंस बल्कि इस पूरे मामले में और कौन कौन लोग जुड़े हैं, कौन कौन सी फर्म्स बनाई गई हैं, किन किन फर्जी फर्म्स के नाम पर ये सारा लेन देन किया जाता था और किन किन फर्म्स के ज़रिए ये जो ड्रग की सप्लाई होती थी कोडीन युक्त सिरप की, ये कहाँ कहाँ होती थी, किनको किनको होती थी। ये बहुत लंबी ट्रेल है और इसी ट्रेल को पता करने के लिए जो अलग अलग छापेमारी है वो पुलिस भी कर रही है। लेकिन इस ट्रेल में मुख्य आरोपी अब भी फरार है, उसको लेकर कोई अपडेट मिल पाया अभी तक? कई हजार करोड़ का हो सकता है। देखिए, शुभम जायसवाल जो मुख्य आरोपी है, बताया जा रहा है कि अभी तो वो नहीं हाथ आया है। वीडियो संदेश जरूर जारी किया था। ये भी कहा जा रहा है कि वो विदेश में बैठा है, ये भी कहा जा रहा है कि वो देश में ही कहीं छुपा है, लेकिन कहाँ है ये नहीं पता। लेकिन लगातार उस पूरे सिंडिकेट में गिरफ्तारियां हो रही हैं, चाहे वो आलोक सिंह हो, अमित टाटा हो, भोला जायसवाल जो शुभम का पिता है वो हो, ये सारी गिरफ्तारियां हुई हैं। इसके अलावा भी बहुत से लोग हैं, सहारनपुर, गाजियाबाद से लेकर के श्रावस्ती में भी हुई है, वाराणसी, जौनपुर, सोनभद्र में भी हुई हैं। तो ये सारी जो गिरफ्तारियां हैं ये वो कड़ियां हैं जिन कड़ियों को जोड़ करके यूपी पुलिस, एसटीएफ और ईडी ये पता कर रही है कि कितना बड़ा खेल है। बहुत शुक्रिया रणवीर आपका सब जानकारी के लिए। तो कितना बड़ा खेल था, कहां कहां तक इसका दायरा फैला हुआ था, इन तमाम चीजों को अब डिकोड किया जा रहा है। तो कोडीन कफ सिरप केस में ईडी ने यह बड़ी कार्रवाई करते हुए लखनऊ से लेकर वाराणसी तक, अहमदाबाद तक ताबड़तोड़ छापेमारी की है और इस मामले में 1000 करोड़ की अवैध कमाई का शक है। हालांकि पूरे मामले का मुख्य आरोपी जो है वो अब भी फरार है, उसको तलाशा जा रहा है। उस पर एक रिपोर्ट आपको दिखाता है। कफ सिरप केस में बड़ी कार्रवाई, ईडी ने की ताबड़तोड़ छापेमारी। 3 राज्यों के 25 ठिकानों पर रेड, 1000 करोड़ की अवैध कमाई। लखनऊ, वाराणसी, जौनपुर, सहारनपुर, रांची, अहमदाबाद, कोडीन कफ सिरप के मामले में इन शहरों में ईडी की ताबड़तोड़ छापेमारी चल रही है। ईडी की ये कार्रवाई मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल और उसके सहयोगियों से जुड़े ठिकानों पर की जा रही है। अंदेशा है कि इन्हीं ठिकानों पर अवैध कफ सिरप का भंडारण किया गया और बिक्री के लिए आसपास के शहरों और कस्बों में सप्लाई की गई। ये तस्वीरें लखनऊ की हैं। कफ सिरप कांड में बर्खास्त सिपाही आरोपी आलोक सिंह के घर पर ईडी की टीम पहुंची। हालांकि अधिकारियों ने इस बारे में कुछ भी कहने से इनकार कर दिया। यहाँ से हम लोग नहीं कुछ कह सकते हैं। क्या अभी अंदर टीम चल रही है? जी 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 अंदर है। सर, कितने बजे से पूरी छापेमारी चल रही है फिलहाल? ईडी सूत्र के मुताबिक पिछले 2 महीनों में उत्तर प्रदेश के कई जिलों लखनऊ, वाराणसी, सोनभद्र, सहारनपुर और गाजियाबाद में दर्ज हुई 30 से ज्यादा एफआईआर के आधार पर ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया है। ईडी को इस मामले में 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा की मनी लॉन्ड्रिंग की आशंका है। जांच में सामने आया है कि गैर कानूनी तरीके से कफ सिरप का स्टॉक, ट्रांसपोर्ट, व्यापार और क्रॉस बॉर्डर तस्करी की जा रही थी। इसमें 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा की अवैध कमाई का शक है। ईडी ने 4 जिलों में जो छापेमारी की उनमें लखनऊ, वाराणसी, जौनपुर और सहारनपुर है।
इसमें लखनऊ में बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह जो गिरफ्तार किया जा चुका है उसके घर पर रेड हुई, तो वहीं वाराणसी में अमित सिंह टाटा के घर पर ईडी ने छापेमारी की। सहारनपुर में विभोर राणा, तो जौनपुर में अमन पांडे नाम का जो आरोपी है, इन सब पर कफ सिरप की अवैध तरीके से सप्लाई करने का आरोप है। और इनके यहाँ छापेमारी के बाद जो दस्तावेज बरामद होंगे, उन दस्तावेजों से ईडी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की जानकारी पता करने की कोशिश करेगी। ये भी पता करने की कोशिश करेगी कि कौन कौन लोग हैं जिनके साथ इनकी लेन देन हुआ करता था। तो ये रेड बेहद अहम हो जाती है इस पूरे कफ सिरप के मामले में, क्योंकि इन दस्तावेजों से ही पता चलेगा कि इस पूरे सिंडिकेट में और कौन कौन लोग शामिल हैं। ईडी 5 दिनों से शुभम जायसवाल, आलोक सिंह, अमित टाटा समेत 20 से ज्यादा आरोपियों के नाम से बनी 80 से ज्यादा फार्मों का ब्यौरा जुटा रही थी। शुक्रवार सुबह ईडी की टीम आलोक सिंह की कोठी पर छापेमारी के लिए पहुंची। ईडी ने घर का कोना कोना खंगाला और कई दस्तावेज जब्त किए। हालांकि इस मामले में कोडीन कफ सिरप केस का मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल अभी भी फरार है और माना जा रहा है कि वो दुबई में छुपा हुआ है। शुभम जायसवाल के पिता भोला प्रसाद की गिरफ्तारी पहले ही हो चुकी है। इस मामले में यूपी पुलिस अब तक 32 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। मामले की बड़े स्तर पर जांच के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने SIT का गठन किया है, ताकि सभी एजेंसियों के बीच तालमेल के साथ कार्रवाई तेज की जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, NDTV इंडिया।